नमस्ते बच्चों, आज हम एक मजेदार कहानी सुनेंगे। कहानी शुरू होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, जंगल में एक हंसमुख जिराफा रहता था जिसका नाम था गिग्गी। गिग्गी हमेशा हंसता रहता था और उसकी हंसी जंगल में हर जगह गूंजती थी। सभी जानवर उसे देखकर मुस्कुराते क्योंकि उसकी हंसी इतनी प्यारी थी कि उसे सुनकर हर कोई खुश हो जाता। एक दिन गिग्गी को अचानक हिचकी आनी शुरू हो गई। उसने सोचा, अरे ये क्या हो गया? ये हिचकियां क्यों नहीं रुक रही? वह जहाँ जाता हिचकी के साथ उसकी हंसी भी गूंजती रहती। हा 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 हिच, हा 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 हिच। सबसे पहले गिग्गी ने अपने दोस्त टिम्मी खरगोश से मदद मांगी। टिम्मी ने कहा, गिग्गी एक लंबी सांस लो और कुछ देर रोको। गिग्गी ने लंबी सांस ली, लेकिन जैसे ही उसने सांस छोड़ी फिर से हिचकी आ गई। हा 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 हिच। फिर बोली, तोता ने सलाह दी, पानी का एक घूंट लो गिग्गी, हो सकता है इससे हिचकियां रुक जाए। गिग्गी ने पानी पिया, लेकिन जैसे ही उसने पानी खत्म किया उसकी हिचकी और तेज हो गई। हा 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 हिच हिच। अब गिग्गी थोड़ा परेशान होने लगा। फिर आई मिम्मी बंदर जो हमेशा नई तरकीबें आजमाती रहती थी। उसने कहा, गिग्गी मुझे पता है क्या करना है, मैं तुम्हें डराऊंगी और तुम्हारी हिचकियां गायब हो जाएंगी। मिम्मी ने अचानक गिग्गी को बू कहकर डराने की कोशिश की, लेकिन गिग्गी डरने के बजाय और जोर से हंस पड़ा। हा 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 हिच हिच हिच। जंगल के सभी जानवर इकट्ठा हो गए और गिग्गी को देखकर हंसने लगे। सबने सोचा कि गिग्गी की हिचकियां शायद उसकी हंसी का हिस्सा बन गई है। तभी दादी हाथी ने धीरे धीरे चलते हुए कहा, गिग्गी क्या तुम हंसना बंद कर सकते हो? गिग्गी ने सोचा, हंसना बंद करना? ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। गिग्गी ने कोशिश की, लेकिन हर बार हंसी आती रही। फिर दादी हाथी ने एक अनोखी बात कही, गिग्गी अपनी हिचकियों को प्यार से गले लगाओ, उन्हें रोको मत। हो सकता है जैसे जैसे तुम उन्हें स्वीकार करोगे वो खुद ही चली जाएंगी। गिग्गी ने सोचा, अरे ये तो बड़ा मजेदार है। उसने अपनी हिचकियों के साथ मजे से हंसना जारी रखा और कुछ देर बाद उसने महसूस किया कि उसकी हिचकियां धीरे धीरे कम हो रही थी। आखिरकार हिचकियां गायब हो गईं। जंगल के सभी जानवर तालियां बजाने लगे और गिग्गी खुश होकर हंस पड़ा, इस बार बिना किसी हिचकी के। उस दिन से गिग्गी ने समझ लिया कि कभी कभी हमें अपनी परेशानियों को भी प्यार से अपनाना चाहिए और तभी वे दूर हो जाती हैं। अगले दिन से जंगल में हंसी की आवाज गूंजती रही और सभी जानवर गिग्गी की हंसी का आनंद लेने आते रहे। तो बच्चों, इस कहानी से हमने क्या सीखा? अगर कभी हमें किसी परेशानी का सामना करना पड़े तो हमें घबराना नहीं चाहिए, उसे प्यार से अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। हो सकता है जैसे गिग्गी की हिचकियां चली गईं, वैसे ही हमारी परेशानी भी दूर हो जाए।